नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आपका स्वागत है। पेश कर रहा हूँ LCF ELS सिरप का रिव्यू। दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे LCF ELS सिरप की यूजेस, कंपोजिशन, साइड इफेक्ट्स, प्रिकॉशन और डोसेज के बारे में पूरी जानकारी। सबसे पहले देखते हैं इसका रिव्यू। ये 100 ml की बोतल है। इसके साथ बढ़िया क्वालिटी की कैप मिलती है, मेजरिंग कैप। कॉस्ट सिर्फ 83 रुपीज़। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन अवेलेबल है। LCF ELS सिरप डिलीशियस मेंथल फ्लेवर नहीं, कलर सनसेट येलो है, टेस्ट और फ्लेवर दोनों एक्सेलेंट है। इसी कारण बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं और बड़े भी। दोस्तों, यह लुपिन का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। ये लोगो देखिए, ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल LCF ELS सिरप खरीदा है। बहुत गुणकारी है, रिजल्ट बेमिसाल है। जानते हैं इसका कंपोजिशन और यूजेस। दोस्तों, यह अस्थमा COPD के इलाज की बेमिसाल दवा है। चेस्ट कंजेशन, सांस लेने तकलीफ दूर करने की दवा है। यह बेस्ट ब्रोंकोडायलेटर, म्यूकोलाइटिक और एक्सपेक्टोरेंट गुणों से भरपूर है। इसका कंटेंट है एम्ब्रोक्सोल। एम्ब्रोक्सोल म्यूकोलाइटिक है, बलगम को थीन और लूज बनाता है। यही बलगम ग्वाफेनिसिन बाहर निकलता है। लियोसाल्बुटामॉल बेस्ट और सेफेस्ट ब्रोंकोडायलेटर है। दोस्तों, चेस्ट कंडीशन होने नहीं देता, सांस लेने तकलीफ दूर करता है। ये सिरप ऐसी दवा है जिससे बलगम तुरंत बाहर निकलता है। बच्चे को दे रहे हो तो बच्चों के फीसेस से भी बाहर निकलता है, और बड़ों को दे रहे हो तो कफ आउट होता है। खांसी, अस्थमा, COPD, सांस लेने तकलीफ दूर करने में कारगर है। इसे डॉक्टर की सलाह से ले, अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन। मात्राएं बड़ों में 10 ml 3 या 4 बार और बच्चों में 5 ml 3 या 4 बार। इसे एज के हिसाब से बच्चों में देते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।